एक्चुअली मायध्वजा के 2 प्रोडक्ट्स आपके लिए जन्नत का काम कर सकते हैं. एक्सप्लोर मायध्वजा हर्बल पोटली एंड मायध्वजा कफ एंड कोल्ड रोल ऑन. बहुत इफेक्टिव घरेलू नुस्खा है बट बहुत हेल्प करता है. अजवाइन और नमक का घर पे पोटली बना के आप बच्चे का छाती पेट बैक सेक सकते हो, वो बहुत ज़्यादा हेल्प करता है. उसके साथ आप बच्चों के आसपास, अगर बच्चों को बहुत ऑफन कफ कोल्ड हो रहा है, सो ट्राई एंड यूज ह्यूमिडिफायर अगर आप ह्यूमिड सिचुएशन में रहते हो, सो दैट कैन हेल्प. दूसरा चीज़, ज़्यादा बात मत करो. सी जिंदगी नहीं समझते हमको चाहिए कि नहीं चाहिए. किसी ने बोला बच्चे बीमार ना पड़े इसके लिए क्या करना है. बच्चे बीमार पड़ने चाहिए, तभी तो वो खुद की एंटीबॉडीज डेवलप करते हैं विच इज गोइंग टू हेल्प देम फॉर रेस्ट ऑफ देयर लाइफ. सो इट्स ओके, थोड़े बहुत तो बच्चे बीमार पड़ेंगे, डोंट गेट पैनिक.